गुड मॉर्निंग दोस्तों, हम एक बेहतर रिजल्ट के साथ आपके साथ फिर लेके आए हैं। तो मैं पूछना चाहूँगा दीदी से, दीदी क्या प्रॉब्लम थी दीदी आपको, और नाम क्या है आपका? मेरा नाम रवीना मेवाड़ा है, प्योर में रहती हूँ जी। और मेरे को खांसी चलती थी बहुत टाइम से, 2-3 मंथ। हाँ। और वो ठीक हो चुकी है। अच्छा, कब से यूज़ कर रहे हो इनको आप? 2-3 मंथ हो गए। 2-3 मंथ से आप यूज़ कर रहे हो। इसके अलावा और क्या समस्या थी आपको? मेरे को खांसी ही चलती थी। तो मतलब इसका इन्फेक्ट मतलब बात करें, आपको प्रॉब्लम थी खांसी की, है ना? डॉक्टर ने क्या बताया था आपको इसके अलावा? डॉक्टर ने कुछ नहीं, गोली दवाइयाँ दी थी, हाँ। उससे ठीक नहीं हुई। हाँ, तो एलर्जी बताई थी डॉक्टर ने आपको? हाँ, एलर्जी थी तो पहले, पर खांसी मतलब ऐसे ही चलती थी नॉर्मल। हाँ, तो अब ठीक है। हाँ, ठीक है। चलो बढ़िया। तो अब लोगों से क्या बोलना चाहोगे? तो आप यूज़ करेंगे उनको रिजल्ट मिलेगा? हाँ, मैं तो यही बोलना चाहूँगी लोगों से कि वो यूज़ करें और बिल्कुल। इससे उनको फ़ायदा होगा। जी बिल्कुल, थैंक यू दीदी। जी बिल्कुल, थैंक यू।